5 ऐसे रेशीन गाने जो आपकी समझ में तो गंठा नहीं आता, लेकिन फिर भी आप उसे खूब सुनते हो। किस्म से नंबर 1 से लेकर नंबर 5 तक हर एक सॉन्ग आपको भर भर कर वाइब देगा। तो नंबर 5 पर है कोसंद्रा। नंबर 4 पर कांट बाय मी लविंग। नंबर 3 पर कमना। नंबर 2 पर एचबो।